दोस्तों खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान है। कई तरह की सिरप आपने इस्तेमाल कर ली, दवाई खा के देख ली, खांसी में आराम नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी, दो तरह की सिरप बताने जा रहा हूँ जिनसे कि आपकी खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी। अगर आपको बलगम वाली खांसी है तो आप मैग्नाटस ए सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके कुछ दिन के इस्तेमाल से ही आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आपको सूखी खांसी है, कफ नहीं आ रहा है, बलगम नहीं आ रहा है, तो आप वहाँ पे मैग्नाटस टी सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इन दोनों की डिटेल वीडियो अगर आपको देखनी है तो चैनल पर जाके देख सकते हैं। ऐसी ही हेल्थ से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।